इस प्रोडक्ट को लोग बड़े शौक से खरीद रहे हैं। आप सोच रहे होंगे कि ये है क्या। ये बर्ड फीडर हैं और इन्हें ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक से बनाया गया है। इस तरह से ये ओपन होते हैं और इनमें दाना डालकर इन्हें किसी भी जगह पर ऊपर लटका दिया जाता है और परिंदे यहाँ से दाना खाते हैं। दाना डालें और इन्हें किसी भी जगह पर लटका दें, किसी पार्क, घर या फिर किसी भी ऊंची जगह पर लटका दें। और जब परिंदे खाना खाने आते हैं आपके घर में तो ये रौनकें भी साथ लेकर आते हैं। इन बर्ड फीडर्स को अपने घर में लगाएं और नेचर से जुड़ने का मौका हासिल करें।